बेटी जान होती है बाप की, बेटी रौनक होती है घर की। एक आदमी के 11 बेटे हैं तो मुझे एक दफा कहने लगा दुआ करें अल्लाह मुझे बेटी भी दे। तो मैंने कहा 11 बेटे हैं, कहने मेरी तो मंजी नूं रोना भी किसे नहीं, बेटे तो नहीं ये काम करते, दुआ करें अल्लाह बेटी दे, मेरी चारपाई के पास तो कोई बैठे। ओ भाई बेटी जो इतने वकार वाली हुई तो आप पढ़िए ना, हजरत दाहिया कल्बी कहते हैं उस शख्स ने आके अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने 100 बच्ची जिंदा दफन की है, जिंदा दफन। और कहते हैं मेरी अपनी बेटी, मैं सफर पे था तिजारत पे, तो मेरे पीछे से मेरे घर में बेटी हो गई, मेरी बीवी ने अपने मेके जाके छुपा दी। तो मैं वापस आया तो उसने कहा बच्चा हुआ था फौत हो गया, मैंने दफन कर दिया। जब बच्ची 4-5 साल की हुई तो मुझे पता चला मेरी बेटी है।